गाइस सब लोग के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि फिर से व्लॉग स्टार्ट करो। हम बहुत इंतज़ार कर ले फिर से व्लॉग स्टार्ट करो, तो मैंने कहा चलो सही स्टार्ट कर लेते। तो आज के व्लॉग का एम है अपने रूम को अपग्रेड करना। आप लोग कहेंगे मेरे ये रूम है, तो बिल्कुल नहीं, वो कंप्यूटर भी यहाँ पर है। तो मैं अपना रूम दिखाने के लिए मैंने मंगवाए हैं बहुत सारी चीज़ें, गत्ते एक्स्ट्रा चीज़ें, फिर से यहाँ पर भी कुछ शॉपर्स पर है। तो इस सब को ऊपर जाके फिर सेटिंग करते हैं। तो आप सब लोग माफ़ी चाहें। इसके बाद मैं डेली व्लॉगर हूँ, डेली व्लॉग इंशाल्लाह आएगा। इतना सारा सामान है गाइस, जल्दी जल्दी चढ़ लेती है। तो मैना से मिले, मैना कैसे हो, फिर मिलेंगे। ओ गाइस तो फिर अपने रूम तक, मतलब मेरे रूम में बहुत काम किया है पहले भी व्लॉग्स में, पर फिर से रूम का हालात बहुत ख़राब है। गर्मी की वजह से काम करने का वो मौका नहीं मिलता ना। लाइट ऑन कर लेते हैं। तो आप पहले से जी, अभी मम्मी बुला रही ना जी। तो गाइस फिर अभी डिज़ाइन पूरा हालत बिगड़ा हुआ है। तो आइए अब से लगाने के लिए मेरा अब मूड ही नहीं बन रहा है। तो कहाँ से सेटिंग स्टार्ट कीजिए। तो इस पूरे रूम की हालत ही तब वो बर्बाद है। तो अब मैं अपने सीक्रेट बेस भी दिखा रही थी, इतना आए हुए। ये है गाइस मेरे सीक्रेट बेस। वो अभी आप लोग को रोशनी ऑन कर देता हूँ। यहाँ पर पूरे मैप्स लगाए हुए हैं, कुछ गिर चुके हैं, पूरी गंद की सिस्टम है। और यही अब काम पे अब बात में थे, तो पहले मुझे इस रूम की सबको सही करना होगा। ओ बिजली भी चली गई। तो अब मैं फ्लैश लाइट ऑन कर लेता हूँ। ओके, फ्लैश लाइट को बंद कर लेता हूँ क्योंकि चार्ज तो कम है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसे यहाँ पर फिट कर लेते हैं कुछ इस तरह से। और फिर से आ गई, मतलब सोलह को कोई बंद की किसने, फिर से कोई लगाई। ओ ओ ओ ओ अभी तुम हट जाओ, पहले सब्र करो, पहले मैं सिस्टम सही कर लूँ ना। सब्र करो यार, मेरे जाने के बाद कितनी हालात ख़राब हुए। अब इसे यहाँ से निकाल लें, तो यहाँ लगा लेते। अब सही है, अब हो चुका है। अब अपने बुक्स उठा लेते हैं, मतलब मेरे आने के बाद किसने से पूरा ख़राब किया हो। ये काम सब बिल्ली का है। क्या आपके लिए बिल्ली क्यों? तो बिल्ली ने इस तरह की, सही था ओके। तो बिल्ली ने इस तरह की मोबाइल नंबर को, तो वैसे भी यहाँ पर ऐसे रख देते हैं। अब इसे यहाँ पर, इसे यहाँ पर, इसे यहाँ पर। क्या आप लोग क्यों नहीं देखा? तो सब्र करो, दिखाऊंगा पहले सारी चीज़ों को तो रख लो। तो हाँ, ये हो चुका है। हाँ, ये पूरे बेस में कुछ तो बहुत ही ख़राब है, तो इसे रिपेयर करना थोड़ा इजी है। कैसे करें यार? कैलेंडर ऑन हो चुका है। यहाँ पर ये फ्रेम भी ख़राब है यार, क्या करूँ यार? पूरे रोम को किसने तबाह? बिल्ली क्या है? ये चढ़ती थी, मुझे क्या पता था कि सब कुछ, कि ये सारी चीज़ें सही थी जब तक बिल्ली नहीं थी। बिल्ली यहाँ पर वो गई भी है, देखो। सब्र करो। ये क्या है ये? ओ भाई साहब, क्या बता, नहीं बताता टिकी ये बिल्ली ने। तो इस जगह को छोड़ देते हैं, बिल्ली ने पोटी की हुई है। फिर इसके साथ बाद में देख लेंगे इजी। तो फिर मेरे पास बहुत गर्मी बढ़ रही है, शदीद गर्मी यार, शदीद गर्मी। तो फिलहाल मैं अपनी सीक्रेट बंकर को सीक्रेट, जिसमें मेरे एक्स्ट्रा चीज़ें पड़े रहती, इस रूम को छोड़ दो। तो यहाँ पर अब डिज़ाइनिंग स्टार्ट की जाती है पाकिस्तान के फ्लैग्स के साथ, जो मुझे मिले थे गिफ्ट में। तो नहीं, खैर अपनी आंटी ने दी थे, पर सही है। यहाँ पर लगाना स्टार्ट कर लेते हैं। अभी यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। इस तरह स्टार्टिंग में कुछ इस तरह, बैकग्राउंड में कुछ इस तरह, कुछ इस तरह से। ये रेडी हो चुके शदीद मज़ीद, इस तरह, इस तरह, इस तरह। अब इसको इस तरह, इस तरह, इसे हटा लो, इस तरह और इस तरह से। ये हमारी पाकिस्तान की मेन रेडी है, ये वाली जगह के बिल्कुल सही से
रेडियो लग रही है। अब जाते हैं नीचे के वर्क, मतलब अंडर साइड जो काम है ना हमारा। तो अभी इसे भी खोलेंगे इजी। पहले इस वाले को खोलते हैं। इसमें कुछ सामान जो मैंने अपने ड्राइंग के लिए बाई किया था। तो शदीद मज़ीद आप लोग को कह दूँ, प्लीज़ इसे कर लेते हैं। सही है, प्लीज़ अब इसको कोड देते हैं। इसमें क्या है हमारे पास, पहले में बॉक्स मिला जो मैंने ऑर्डर किया था। एक बॉक्स यहाँ पर लग देते हैं। ये पाउच, इसमें कुछ चीज़ें हैं। इसमें क्या रखा, ओ इसमें तो सारे रेजर्स थे। तो कुछ करज मरज ये क्या करके ये मेरी एक्स्ट्रा पढ़ने पर भी इसे खोल लेते हैं। इसमें क्या निकला, मार्कर एक अपनी जगह पे। बाकी जो भी है ना इसमें लैंडिंग करवाते हैं इस बॉक्स में। इससे रेजर ये अपने शेल्फ में जाएंगे। पिन रिमूवर, मार्कर पिन, मार्कर पिन, मार्कर मार्कर मार्कर, ये सब चीज़ें लेके अपनी जगह पे जाएंगे। फिर से यहाँ से मार्कर, हाइलाइटर, बॉल पॉइंट भी अपनी जगह जाएंगे। फिर यहाँ से फुट यहाँ जाएगा, कलर यहाँ पर इस साइड पे आ जाएगा। फिर ये इसमें ही सही रहेगा। और इसे भी यहाँ पर एक कार वाली लाइट है तो इसे यहाँ रख देते हैं। सही है। फिर यहाँ से ज़्यादा सेटिंग हो चुकी है तो फिर बाद में करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर।